कावेरी टायर्स पे आ गया हूँ मैं और थोड़ा बहुत जुगाड़ करना पड़ता है। का डिफरेंस देखो रेयर टायर का, दिस इज देखो नया टायर। बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको शेयर की है क्योंकि सो वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों, एक नए दिन की शुरुआत हो गई है और आज हम जा रहे हैं टायर चेंज करने के लिए। एक्सीलेटर केबल चेंज करने का सोचा था हम लोग ने, मगर कोई भी शोरूम में और स्पेयर पार्ट के शॉप में इसका ओरिजिनल केबल अवेलेबल नहीं है। और कल मनीष भाई ने उसे WT-40 का स्प्रे अप्लाई किया था तो पहले से बेटर है, बहुत ही स्मूथ है। तो सोच रहा हूँ उसको भी मैं नेक्स्ट सर्विस में क्लियर करो या तो नेक्स्ट सर्विस में उसको फिट करो। तो मैं आया हूँ, मैं अभी जा रहा हूँ टायर चेंज करने के लिए और टायर चेंज करने का लोकेशन मेरे घर के बाजू में ही है। तो मैं मोटो ब्लॉग नहीं करूँगा, कैमरा चालू करूँगा और मैं ऐसे ही पहुँच जाऊँगा वहाँ पे, तो कुछ मतलब नहीं है। तो बेटर मैं डायरेक्ट आपको शॉप में मिलता हूँ, तो वहाँ पे मिलता हूँ और टायर सिलेक्ट करते हैं, फिर इसके टायर्स फिट करेंगे हम लोग। ठीक है, सी यू इन अ वर्कशॉप। तो फाइनली कावेरी टायर्स पे आ गया हूँ मैं और रेयर व्हील को ओपन किया है। टायर का कंडीशन बहुत ही ख़राब हो गया है मैं आपको नया टायर दिखाता हूँ। और ये को कौन आ गया है, हेलो। इसमें प्रॉब्लम ऐसा है कि मैगविल है छोटा और मशीन में वो बैठ नहीं रहा, इसलिए मैन्युअली रॉड डाल के निकाल गए, थोड़ा बहुत जुगाड़ करना पड़ता है। दोनों का डिफरेंस देखो रेयर टायर का, दिस इज़ द न्यू वन, दिस इज़ द ओल्ड वन, जो कि 25,000 किलोमीटर क्रॉस हो गया है। रेयर टायर मैगविल में फिट हो गया है, अभी हो जाएगा यहाँ पे फिट। फाइनली रेयर टायर फिट हो गया है। वाह, नए शूज़ आ गए सिम्बा को। ये आ गया हमारा रेयर, नहीं ये आ गया हमारा फ्रंट टायर हमारा कावेरी टायर का रैम्बो। धर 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 मशीन मारतोय तू। ये मैगविल अपना 12 इंच का है ना, इसलिए ये मशीन पे बैठ जाएगा। 10 इंच का मैगविल नहीं बैठ रहा था। देखो कितना इजी हो रहा है, 10 इंच का मैगविल बैठ नहीं रहा था, इसलिए थोड़ा मैगविल के ऊपर स्क्रैच आ गया है। कोई बात नहीं, थोड़ा छोटा मोटा स्क्रैच आते ही रहता है। पर अगर आपका मैगविल का साइज अच्छा है प्रॉपर, तो देखो कितना इजीली हो जाता है विदाउट स्क्रैच। ये देखो नया टायर पुराना टायर, कितना डिफरेंस है देखो। इसमें लाइफ है ना अच्छा खासा, तो भी अपन नया डाल रहे हैं क्योंकि अपने को परफॉर्मेंस अच्छा चाहिए रखते हैं, बराबर कि नहीं। तो मैं इसलिए वही सोच रहा था कि चेंज करेंगे तो दोनों करेंगे, क्योंकि इतने साल के बाद ये भी थोड़ा कड़क हो ही जाता है। अभी देखो ना कितना फर्क है। अभी आपका समझना ना, ये बारिश का फोन निकल जाता है, ये निकल जाता था, पर मैंने क्या सोचा चेंज कर देते, क्योंकि इसने भी 25,000 किलोमीटर चलाया ही है, तो ये रबर तो हार्ड हुआ रहेगा, इससे तो अच्छा नया डाल देते ना फिर। इसलिए क्या होता है सर, ये हर टायर का लाइफ 25,000 किलोमीटर ही होगा। बराबर बराबर, उसमें अगर आप चेंज करें तो वो ज़्यादा बेटर है। ज़्यादा बेटर। उसके बाद जो है प्रॉब्लम आना चालू होता है, चालू हो जाता है। कभी आपका गाड़ी स्पीड भी होता है, बराबर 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 बराबर, वो सब छोटा मोटा तकलीफ होती है। 25 पे चेंज करें बराबर, इसलिए 25,000 किलोमीटर पे टायर चेंज करने का डिसीजन बहुत ही परफेक्ट था हमारा।
इसमें एरो आता है, हाँ हाँ, इसको आप कभी भी ना, ये अगर लेफ्ट का है तो लेफ्ट या राइट का है तो राइट, उल्टा नहीं होना चाहिए। उल्टा नहीं घूमना चाहिए, बराबर। उल्टा होगा तो आपको चलाने में थोड़ा सा वॉबलिंग आएगा लगता थोड़ा है, सा बराबर, लगेगा, दिक्कत बहुत आएगा। फिट नहीं। तो इसमें एरो किधर है वो? ये एरो, ओके, हाँ, ये एरो ही है ना। रोटेशन, हाँ, बराबर बराबर, ये अभी आपका ये लेफ्ट में, लेफ्ट में, बराबर, तो ये फिर ये ऐसा ऐसा घूमेगा, बराबर। तो टायर का रोटेशन के हिसाब से टायर के ऊपर एरोज रहते हैं, तो उसके हिसाब से ही टायर को फिट करना होता है अगर आपको अच्छा ग्रिप और अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए तो, क्योंकि वो अगर उल्टा हो गया तो आपको हैंडलिंग में थोड़ा तकलीफ होगी। आगे आएगा 30 ना? जी। आगे 30 और पीछे 33। फ्रंट टायर भी फिट हो रहा है, बहुत ही फास्ट काम है। कावेरी टायर्स का एक्सपीरियंस मेरा पहले से है, क्योंकि मैंने यहाँ पे मेरे आई गेस 4 गाड़ियों के टायर अब तक चेंज किए, तो मुझे यहाँ का एक्सपीरियंस अच्छा है। टायर फिटिंग हो गया बाइक का, टोटल कॉस्ट आया है 3200 और बहुत ही अच्छा लग रहा है अभी चलाने के लिए, बहुत मज़ा आ रहा है। तो सोचा बाइक को थोड़ा वॉश करने के लिए लेके आ जाओ, तो मैं बाइक को वॉशिंग करने के लिए आया है, आप देख सकते हैं। ये हमारा सिम्बा हो रहा है चकाचक। तो दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। मैंने बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको शेयर की है, क्योंकि सीन ऐसा है कि इसमें अलग टाइप के टायर्स भी हम लोग डाल सकते हैं, पर 25,000 किलोमीटर्स पे जो मुझे कंपनी ने ओरिजिनल टायर का जो परफॉर्मेंस दिया है, तो मैं क्यों अगर चेंज करूँ। दूसरा भी कोई टायर आ रहा था सेम कंपनी का, बट वो थोड़ा ब्रॉड था, इससे मैंने सोचा इससे अच्छा ओरिजिनल ही डालना अच्छा है, तो मैंने ओरिजिनल टायर ही डाला है। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ डू सपोर्ट, और मिलते हैं ऐसे आने वाले नए वीडियोज़ में। तब तक के लिए बी विथ मी ऑन द राइड ऑफ ड्रीम।